दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल टेक्निक में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए फिर से बहुत ही इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिसके ज़रिए आप अपने नेम की रिंगटोन बना सकते हैं और उसको अपने मोबाइल पर यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो एक बहुत अच्छी वेबसाइट है FDMR, तो आपने उसका भी यूज़ किया होगा। वहाँ से आपको अपने नाम की सारी रिंगटोन मिल जाती हैं, लेकिन अब की बार जो है इसकी एक एप्लीकेशन आ गई है। उस एप्लीकेशन के ज़रिए आप कुछ ही स्टेप में अपनी कोई भी रिंगटोन बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, मैं आपको एप्लीकेशन पर लेकर चलता हूँ और एप्लीकेशन के फीचर्स बता देता हूँ कि कैसे आप अपने नाम की कोई भी रिंगटोन बनाकर अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो पर बने रहिए। दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम जो है वो मेक माई नेम रिंगटोन है। ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप सिंपली उस पर क्लिक कीजिएगा, आप सीधे प्ले स्टोर चले जाएंगे और इस एप्लीकेशन को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप इसको इंस्टॉल करने के बाद पहली बार ओपन करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आता है। मैं आपको बताता चलूँ, ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री है, लेकिन इसमें एड्स बहुत आते हैं, तो एड्स को आपको झेलना पड़ेगा। यहाँ पर हर स्टेप के बाद आपको एड्स को झेलना पड़ेगा। यहाँ पर आपको कोई भी नई रिंगटोन बनाने के लिए आपको क्रिएट रिंगटोन पे जाना है। क्रिएट रिंगटोन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर एड्स आ जाएगा, तो उसको आप क्लोज़ कर दीजिएगा। मैं आपको बताते चलूँ, यहाँ पर जो भी एड्स आएगा उसको आप स्किप कर दीजिएगा। मैं बार बार नहीं बताऊँगा कि ऐड को यहाँ पर स्किप करना है। यहाँ पर आपको ऊपर अपना नाम डाल देना है, जैसे कोई भी नाम है आपका, जैसे कि आपका मान लीजिए नाम सलमान है, तो यहाँ पर सलमान डाल दीजिए। उसके बाद आपको उसको नेक्स्ट कर दीजिए। फिर कमीन ऐड आ गया तो फिर इसको हटा दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी एक सेंटेंस को पिक करना है जो कि आप सलमान नाम के साथ लगाना चाहते हैं। जैसे कि आप लगाना चाहते हैं सलमान हे आंसर माई कॉल, तो आप इस पर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद फिर से नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करेंगे तो फिर आपके सामने एड्स आ जाएगा कमीना। या तो खुद रोगे या वो तुम्हें रुलाएगा। चलिए दोस्तों, आपके सामने नए ऑप्शन आ गए हैं। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप कौन सी लैंग्वेज में ये सेंटेंस को बुलवाना चाहते हैं। तो आप इंग्लिश, चाइनीज़, फ्रेंच, जर्मन जो भी लैंग्वेज चाहते हैं उसको आप क्लिक कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एड्स आ जाएगा, तो फिर इसको हटा दीजिए कमीने को। अब दोस्तों आपके सामने जो रिंगटोन है वो बन के आ चुकी है। आप इसको प्ले करके देख सकते हैं, या पे सेव कर सके देख सकते हैं, या पे सेट एज रिंगटोन कर सकते हैं। आप जब सेव रिंगटोन कर देंगे तो ये आपकी जो जो आपकी रिंगटोन है वो आपकी सेव्ड वाली रिंगटोन में सेव हो जाएगी, और आप यहाँ से माई रिंगटोन में जाकर वो आपकी जो बनाई हुई रिंगटोन है उसको देख सकते हैं और उसको अपने मोबाइल पर यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सलमान MP3 आ गया, तो इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर प्ले रिंगटोन करके देख लीजिए, या फिर सेट एज रिंगटोन कर दीजिए, तो सीधी ये आपके एंड्रॉयड मोबाइल पर सेट हो जाएगी। तो इस तरीके से कुछ ही स्टेप में आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके कोई भी नाम की रिंगटोन बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये एप्लीकेशन आपको पसंद आएगी। अगर एप्लीकेशन अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आने वाले टाइम में भी आपको नई नई एप्लीकेशन मिलती रहे। इजाज़त दीजिए दोस्तों, मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।